औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी एक ऐसी बीमारी है कि जिसको मुफीद बीमारियों में से शुमार किया गया है, यानी ये ऐसी बीमारी है जो इंसान के लिए फ़ायदेमंद है। और इसकी वजह भी अहादीस में बयान हुई है कि इसलिए कि यह खांसी इंसान को फालिज से महफूज रखती है। खांसी के इलाज में सबसे बेहतरीन चीज़ जो बयान हुई है वो है अजवाइन के पत्ते इस्तेमाल करना। एक शख्स इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा कि मौला, मुझे खांसी की बहुत ज़्यादा शिकायत रहती है। इमाम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब तुम्हें इस किस्म की शिकायत हो, तुम्हें चाहिए कि अपनी हथेली में थोड़े से अजवाइन के पत्ते लो और उसमें थोड़ी सी शक्कर शामिल करो और उसको एक दिन में या 2 दिनों में इस्तेमाल करो। इंशाल्लाह तुम्हारी ये बीमारी दूर हो जाएगी। बाद में वो शख्स कहता है कि मैंने हुक्म इमाम के मुताबिक अमल किया और मैंने सिर्फ उसको एक मरतबा इस्तेमाल किया और मेरी खांसी दूर हो गई। दुआए खालिक दो आलम से कि वो हमें हर किस्म की बीमारी से निजात अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।